And when she left from the house, before he came, there is a scene where Jill rushed up and bring an envelope and write something. ठीक है, and she marked the name or endorsed that check on the name of Dr. Martin. उस चेक पर डॉक्टर मार्टिन का नाम लिख दिया एंड शी पुट दैट चेक ऑन दैट एनवेलप एंड हैंडेड टू द नर्स. शी कॉल द नर्स एंड हैंडेड टू इट टू द नर्स एंड सेड गिव मी माई बेबी एंड जस्ट गो एंड पोस्ट दिस एनवेलप एज सून एज पॉसिबल. रश, गो फास्ट. इन दिस वे दैट लेडी Move fast, nurse gave her baby on her lap and she rushed for this. When Jack came back, he asked for the check. And first of all, he sat and said, what a lady. He was panicked and he was little bit irritated from Aunt Jane because she not even praised them but also asked them not to do much more like this kind of things. है ना, क्योंकि आंट जेन ने उनको क्या कहा, प्रेज तो नहीं किया इतना सुंदर घर होने के लिए, बल्कि एक सजेशन दे दिया. शी गेव अ सजेशन, राइट, कि इन फ्यूचर डोंट इन्वेस्ट योर मनी और डोंट बाय सच काइंड ऑफ थिंग्स इन दिस सच काइंड ऑफ इंस्टॉलमेंट्स, राइट. सो इसलिए वो कहते हैं वॉट अ टार्टर. टार्टर मतलब कितनी किचकिच करती है औरत, बहुत अजीब सी औरत है, राइट, जैसे हम नॉर्मली बोलते हैं. सो उन्होंने कहा, so now give me the check, he asked to Jill, please will you please hand over this check to me, usse hum car ki kisht bhar sakenge, we will pay next two installment of our car. Jill said, I am afraid that you will shout on me. Jill kehti hai, main sochti hu ki aap mujh par gussa honge. Jack said, no, not at all. Have you spent that money on something else or what is happening? Will you please tell me? Jill said, please, first you promise ki you will not shout on me. Pehle mujh pe promise kijiye ki aap mujh pe chillayenge nahi. So Jack said, okay, of course I will not shout on you. Please let me know what happened. She told that I endorsed that check on the name of Dr. Martin and through nurse I posted that envelope. वो कहती हैं कि मैंने उस चेक को डॉक्टर मार्टिन के नाम कर दिया और वो मैंने नर्स को दे दिया ताकि वो उसको पोस्ट कर सके. At that time Jack said, why to give such amount to that doctor? We can do different thing with the help of that money. वो कहते हैं कि डॉक्टर को क्यों दिया, हम उससे कुछ दूसरा काम कर सकते हैं. With the tears in her eyes, by holding her baby in her hand, she said, or Jill said, that now कि कम से कम this baby will be completely ours. इट मीन्स कि प्रेगनेंसी से लेकर के डिलीवरी के बाद तक जितने एक्सपेंसेस आए थे वो भी अब तक इंस्टॉलमेंट्स में चल रहे थे और उसकी पेमेंट जो है जिल ने उस चेक से की थी, लास्ट चेक से जो किन्होंने दी थी, आंट जेन ने दी थी. एंड इन दिस वे वी एंडेड अप दिस प्ले. Now, what is the moral of this play? The moral of this play is to not purchase such different things in such kind of installments, right? Jitne aap kamate hain, utna hi kharch kare. Because what they were doing, the Jack was earning £6 and he was giving installments more than £7 to £8. And how he was managing?
When this question was asked by Aunt Jane, he answered by taking another loan from the corporation bank or somewhere else, I'll pay the loan. And again, he was having the installments from that party also. So moral of this play is that never do this again. The people must not do this, that they must not buy different things in installments. That ठीक है, जितना आपकी चादर है आप उसमें ही अपने पैरों को फैलाइए. और द नेक्स्ट और मॉडर्न थिंग इज अपनी चादर बड़ी करिए. ओके, इन दिस वे आई थिंक वी हैव कंप्लीटेड दिस प्ले. And the question arises here, what is the meaning of never never nest? Nest ka matlab hota hai ghosla, aur never never ka matlab hota hai kabhi nahi kabhi nahi. Because each and everything in that villa is on installment. Just because of that, that villa is the never never nest of Jack and Jill. Hai na? And finally, Jill has decided to take his baby by paying £10 to Dr. Martin. In this way, we ended up this play. Now, let's come and understand the word meaning of the play. Okay, coming to the word meanings. First one is lounge. Lounge means a room in a house that is used for sitting or entertaining guests. जैसे आप सभी घर में हॉल होता है जहाँ सब एक साथ बैठ करके बात करते हैं, इवन गेस्ट भी आते हैं तो कहाँ हॉल में आकर के बैठते हैं, राइट? या आप लोग कहते हैं जो सबसे पहला रूम होता है उसे हम लाउंज कहते हैं, राइट? इसके बाद है रेडियोग्राम. इट इज़ एन एंटरटेनमेंट डिवाइस दैट कम्बाइंड अ रेडियो एंड अ रिकॉर्ड प्लेयर और अ ग्रामोफोन. तो उसे हम क्या कहते हैं, रेडियोग्राम है, जिसमें हम म्यूजिक सुन सकते हैं, जिससे कि ग्रामोफोन से भी अटैच होता है और साथ ही साथ ए रिकॉर्ड प्लेयर भी अटैच होता है. विला, विला का मतलब होता है अ लार्ज एंड लग्जीरियस हाउस या रेजिडेंस हम कह सकते हैं. जो बहुत बड़ा और लग्जीरियस रेजिडेंस या हाउस होगा उसे हम क्या कहेंगे, विला. श्रेक का मतलब होता है एक हाई लाउड क्राई. ये कब हुआ था, जब आंट चेन ने ये सुना कि जैक जो हैं वो कहते हैं कि आई एम मिस्टर ओनर, आई एम नॉट मिस्टर टेनेंट. मैं क्या हूँ, मिस्टर ओनर हूँ, मैं मिस्टर टेनेंट नहीं हूँ, मैं इस घर को या इस विला को ओन करता हूँ, राइट? नाउ टार्टर, टार्टर मतलब एन इरिटेबल पर्सन. ये तब हुआ था जब आंट जेन जाती हैं और उनको सी ऑफ करने के बाद जब जैक वापस आकर के रिलैक्स होकर के अपने सोफे पे बैठते हैं, उस समय उन्होंने कहा था व्हाट अ टार्टर लेडी, राइट? तो या व्हाट अ टार्टर, उस समय उन्होंने कहा था. फ्यू, ओके, फ्यू इज अ गेस्चर. नाउ एक्सप्रेसिंग शॉक और रिलीफ. जब ये फ्यू वाला जो वर्ड है वो तब आया था जब आंट जेन ने ये क्लेरिफाई कर लिया था कि उन्होंने जैक एंड जिल के वेडिंग पर जो चेक दिया था वो 200 पाउंड्स का ही था, 2000 पाउंड्स का नहीं था, राइट? ओके, मोटो अ गाइडिंग स्लोगन. हर किसी का एक मोटो होता है, तो यहाँ पे जो आंट जेन थी उनका जो मोटो ये था कि उतना ही हमको क्या करना चाहिए, एक्सपेंस करने चाहिए जितना कि हम अफोर्ड कर सकते हैं. सारी घर की चीज़ों को हमें इंस्टॉलमेंट्स में नहीं लेना चाहिए, राइट? नेक्स्ट, पाउंड. पाउंड जो होता है, जैसे कि हमारे देश की करेंसी क्या है, रुपी है, वैसे ही हम यूएस की या यूनाइटेड किंगडम की करेंसी को देखें, सॉरी यूनाइटेड की किंगडम की करेंसी को देखें तो वहाँ पे क्या चलता है, पाउंड. ओके, शिलिंग. शिलिंग का मतलब होता है अ ब्रिटिश कॉइन इज़ यूज्ड टिल 1971. इसकी चर्चा इस प्ले में तब हुई है जब आंट जेन कहती हैं तुम लोग ये सब कैसे एक्सपेंसेस बियर कर लेते हो, और मुझे जहाँ तक पता है कि जैक की जो सैलरी है वो केवल 6 पाउंड है. तो इस पर जिल कहती हैं कि लास्ट ईयर ही इनके जो सैलरी है उसमें 6 शिलिंग की जो क्या हुआ है का इंक्रीमेंट लगा है. उस पर जैक बहुत ही मॉडेस्टली कहते हैं मुझे तो 10 शिलिंग्स लगा था बट 6 शिलिंग्स ही लग पाए. तो यहाँ शिलिंग्स की जो चर्चा हुई है वहीं पर मतलब प्ले के उस पार्ट में हुई है.
ओके, एब्सर्ड, एब्सर्ड मतलब नॉट लॉजिकल, वहाँ पे बात हुई जब ये क्लियर हुआ कि जैक इज़ अर्निंग, जैक वॉज अर्निंग 6 pounds एंड ही इज़ पेइंग इंस्टॉलमेंट्स ऑफ मोर देन 7 to 8 pounds, तो ये एब्सर्ड था, राइट? ओके, रिलेंट मीन्स फाइनली एग्री टू समथिंग आफ्टर इनिशियल फेज. ओके, नेक्स्ट थिंगमी. थिंगमी हम उन शब्दों के लिए स्पोकन इंग्लिश में कहते हैं जब हमें कुछ वर्ड्स याद नहीं रहते, रेस्ट ऑफ द वर्ड्स हम रिलेट करके याद नहीं कर पाते. ये वर्ड आंट जेन ने तब यूज़ किया था जब उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारी कार से ज़्यादा उस बस में जाना पसंद करूँगी जो पूरी की पूरी कंप्लीट बस वाले की है. ठीक है, तुम्हारी जो कार है उसमें तुम्हारा केवल स्टेयरिंग व्हील कार और स्टेयरिंग व्हील और बैक स्टेयरिंग व्हील, बैक व्हील और जो दो सिलेंडर्स हैं, तो ये पूरा कंप्लीट थ्री ऑफ देम, थ्री ऑफ द थिंग्स ना बता करके उन्होंने थिंगमीज ऑफ द कार इस तरीके से कहा था, राइट? नाउ एंडोर्स, एंडोर्स जो होता है उसे उसकी मीनिंग होती है टू पुट सिग्नेचर ऑन द बैक ऑफ अ चेक इन ऑर्डर टू मेक इट एबल टू बी पेड टू समवन, मतलब चेक के पीछे साइन करना जिससे कि वो किसी व्यक्ति को दिया जा सके. सो दिस इज ऑल अबाउट द वर्ड मीनिंग. नाउ कमिंग टू द क्वेश्चन आंसर्स ऑफ दिस प्ले. सो फर्स्ट क्वेश्चन इज डिस्क्राइब जैक एंड जिल हाउस ऑफ द थिंग्स दैट इम्प्रेस्ड आंट जेन. जो जैक एंड जिल का हाउस था वो उसकी क्या क्या चीज़ें थी जिस जिन चीज़ों ने आंट जेन को इम्प्रेस किया था. तो सबसे पहले वो ब्यूटीफुल लाउंज और वहाँ पे रखी जितने भी सामान थे, जस्ट लाइक रेडियोग्राम, फर्नीचर, इवन उनकी कार और साथ ही साथ उनका फ्रिज, इन सब चीज़ों ने और उस खूबसूरत विला ने उनको क्या किया था, इम्प्रेस किया था. Next is, why was Aunt Jane worried about her gift check? Because she thought that instead of giving 200 pounds, did she give 2000? मतलब कि उनका कहना ये था कि क्या उन्होंने गलती से 200 पाउंड की जगह 2000 पाउंड उस चेक पर लिख दिए थे, right? Now, the next question. Coming to the next question. Next question, describe a situation which you find most humorous in the play. उस situation के बारे में बताना है जो कि most humorous है. तो most humorous चीज़ यहाँ पे ये है कि उस घर में Jack and Jill का completely कुछ भी नहीं था. Everything was on rent. Even the parts of the car were also on rent. So this is the most humorous part of this play. And last not the least but of question of this lesson or of this play is, what do you understand by never never nest? It is as clear as it is that already I have cleared you that this is an irony. Irony matlab young hai, never never nest, because they are having everything on installments. They are even not having their baby completely. They're not owning their baby completely. In this way, the never never nest can be defined that they are not able to build their house ever, right? Now let's start the comprehension part of the lesson never never nest from the class 10th. Okay, so this all things are given in your book and you can find it in your book. So first we'll go to the question and then we'll find out the answer of these questions. So now check it out. What is the question? Here it is. Question is on your screen. Question is there. Read the questions or the statements given in column 1 and say who asked the question or made these statements to whom and in which context. So simple सी बात है, आपको ये जो statements आपके screen पर दिख रहे हैं, इन statements में आपको तीन चीज़ें बतानी हैं कि ये statement किसने कहे हैं, ये statement जो जिसने भी कहे हैं वो तो आंसर लिखना ही है कि किसने कहे हैं, alright? और उसके बाद किसे कहे हैं और किस कॉन्टेक्स्ट में कहें कि उस समय सीन क्या चल रहा था, आपको ये बताना है, राइट? सो हम एक एक करके उन स्टेटमेंट को रीड करेंगे और फाइंड आउट करेंगे
कि ये स्टेटमेंट किसने कब किसे कहे हैं, राइट? तो पहले हम स्टार्ट करते हैं फ्रॉम अवर फर्स्ट स्टेटमेंट, एंड द फर्स्ट स्टेटमेंट इज ऑन योर स्क्रीन. फर्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट डू यू थिंक ऑफ अवर लिटिल नेस्ट आंट जेन? आंट जेन से कोई क्वेश्चन कर रहा है कि आंट जेन, आप इस हमारे छोटे से घोंसले के बारे में क्या सोचती हैं? तो ये क्वेश्चन किसने कहा था? ये क्वेश्चन किया था जिल ने, और किससे किया था? ऑफ कोर्स, क्योंकि आंट जेन से पूछ रहे हैं तो आंट जेन से. अब किस कॉन्टेक्स्ट में कहा था? जब वो अपने घर को ना उनको दिखा रही थी कि देखिए ये फर्नीचर है, ओके, और ये लाउंज है, एंड दिस इज़ द अनदर पार्ट ऑफ माय हाउस. उस समय उसने पूछा था कि व्हाट डू यू थिंक ऑफ अवर लिटिलनेस आंट जेन, राइट? सो कॉन्टेक्स्ट आपको लिखना है कि व्हाई शोइंग देयर हाउस, और किसने कहा था? जिल ने कहा था, और किसे कहा था? आंट जेन को कहा था. नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं. नेक्स्ट स्टेटमेंट है, नो नो आंट जेन, यू मिसअंडरस्टैंड मी. नहीं नहीं आंट जेन, आप मुझे गलत समझ रही हैं, ठीक है? तो ये कहाँ कहा था? ये जैक ने अगेन आंट जेन से कहा था, और उस सिनेरियो में कहा था जब आंट जेन ने ये पूछा कि क्या तुमने ये खूबसूरत घर रेंट पे लिया है. मतलब अगर हम कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो कॉन्टेक्स्ट में आपको लिखना है, व्हेन आंट जेन आस्क्ड अबाउट द रेंट ऑफ द हाउस, तब उन्होंने बताया था कि आपने मुझे गलत लिया है. आई एम द ओनर ऑफ दिस हाउस, आई एम नॉट द रेंट पेयर ऑफ दिस हाउस. उन्होंने एकदम क्लियर बात कही थी. थर्ड स्टेटमेंट की ओर चलते हैं. थर्ड स्टेटमेंट सेज, आई एम एक्सपेक्टिंग 10 दिस क्रिसमस, है ना? 10 शिलिंग्स की बात हुई थी. ये वो कॉन्टेक्स्ट है जब जो आंट जेन है वो थोड़ी सी सरप्राइज हो गई थी कि इतनी कम सैलरी में ये इतना कुछ कैसे अफोर्ड हो सकता है, राइट? तो यहाँ पे जब बात हुई थी तब जैक जो है उसने जिल से कहा था कि आई एम एक्सपेक्टिंग दिस, या आई एम एक्सपेक्टिंग 10 दिस क्रिसमस, कि मैं दिस क्रिसमस, इस साल जो है, इस साल क्रिसमस पर 10 शिलिंग्स को एक्सपेक्ट कर रहा हूँ. ये तब की बात है जब जिल ये बता रही थी आंट जेन को कि जैक का जो है लास्ट ईयर राइजेस टू 5 शिलिंग्स. लास्ट ईयर उसने कितने शिलिंग्स कमाए थे? 5 शिलिंग्स उसकी जो सैलरी में है वो ऐड हुए थे, राइट? दे आर ओनली टू ग्लैड टू लोन यू any amount you like on note of hand alone. ये वो सिचुएशन है जब जिल आंट जेन को बताना चाह रही है कि हमने ये सारी चीज़ें लोन पे ली हैं, और ये वो लोग हैं जो कि खाली हाथ भी हमें क्या दे रहे हैं, हमें लोन प्रोवाइड कर रहे हैं. किस बेसिस पे? कि हम जो हैं कुछ थोड़ी सी अमाउंट दे करके उस हाउस को शायद परचेज कर सके, और बाकी का जो पार्ट पेमेंट है वो इंस्टॉलमेंट्स में हम ब्रेक कर करके दे सकते हैं. तो ये जो कॉन्वर्सेशन था वो जिल और आंट जेन के बीच में था जब वो बता रही थी कि उन्होंने ये लोन के थ्रू लिया है. तो आप कह सकते हैं व्हेन व्हाइल टेलिंग अबाउट द लोन दे गॉट फ्रॉम द डिफरेंट पीपल, राइट? नाउ अब हम अगले स्टेटमेंट की ओर चलते हैं. अगला स्टेटमेंट कहता है, आंट जेन, इज एनीथिंग द मैटर, वुड यू लाइक टू लाई डाउन? जब आंट जेन इतना सब कुछ सुनती हैं और उन्हें थोड़ा सा डिजी फील होने लगता है, डिजी मतलब थोड़े चक्कर लगते, वो बेहोश होने जैसी स्थिति में होती हैं, क्योंकि जब वो सुनती हैं कि जैक की जो सेविंग्स है, इवन उसकी जो सैलरी है, इट इज़ नॉट दैट मच, बट उसके जो एक्सपेंसेस है इट इज़ मोर देन हिज सैलरी, एंड ही शी वॉज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड कि हाउ ही वॉज अफोर्डिंग दैट मच ऑफ लोन्स और EMIs, राइट? वो किस तरीके से अफोर्ड कर रहा है. तो उस समय वो डिजी फील कर रही थी और वो चाहती थी कि बैठ जाएं, बट जैसे ही उनको याद आता है कि ये सारी चीज़ें इंस्टॉलमेंट्स में हैं, वो बिल्कुल नहीं चाहती कि वो बैठे. तो उनके जो गेस्चर से समझ में आता है जैक को कि शी इज़ फीलिंग लिटिल अनकम्फर्टेबल. तो यहाँ पे जो है जैक वो आंट जेन को कहते हैं कि आंट जेन, इज़ एनीथिंग द मैटर, और इज़ देयर एनी प्रॉब्लम,
वुड यू लाइक टू लाई डाउन, क्या आप थोड़ा आराम करना चाहेंगे या रेस्ट लेना चाहेंगे। तो यहाँ पे आपको जो कॉन्टेक्स्ट लिखना है, तो जो मैंने हिंदी में बताया उसको आप इंग्लिश में लिख सकते हैं। व्हेन आंट जेन केम टू नो दैट अबाउट द इंस्टॉलमेंट्स ऑफ एवरीथिंग दे बॉट, मतलब जितनी भी चीज़ें थी उन्होंने क्या खरीदी थी, इंस्टॉलमेंट्स में ही खरीदी थी। तो ये इस स्टेटमेंट के लिए कॉन्टेक्स्ट देंगे आप। नाउ मूविंग टूवर्ड्स अनदर स्टेटमेंट, अनदर स्टेटमेंट से थैंक यू आंट जेन, इट इज़ वेरी नाइस ऑफ यू। दिस इज द सिनेरियो और कॉन्टेक्स्ट व्हेन आंट जेन अगेन हैंडेड द चेक ऑफ 10 pounds, ठीक है, ये आपको लिखना है कॉन्टेक्स्ट में। और ये थैंक यू कौन बोलता, अगेन जिल बोलती है आंट जेन को। तो हु सेड में आपको जिल लिखा है, अगेन टू हूम में आपको क्या लिखना है, आंट जेन लिखना है, कॉन्टेक्स्ट आई हैव टोल्ड यू, है ना। नाउ द लास्ट स्टेटमेंट, गुड बाय आंट जेन एंड थैंक्स सो मच फॉर द प्रेजेंट, ये जो है उस कॉन्टेक्स्ट में है जब आंट जेन जो है उस चेक को हैंडेड कर देती हैं जिल को। तो ये जो गुड बाय वाला स्टेटमेंट है, दिस इज सेड बाय जिल टू हूम, टू आंट जेन, एंड कॉन्टेक्स्ट में आप लिखेंगे व्हेन आंट जेन हैंडेड हर द चेक, हर मतलब जिल को जब वो चेक हैंडेड कर देती हैं या हैंड ओवर कर देती हैं उस समय, या उसके बाद हम कह सकते हैं जिल कहती है गुड बाय आंट जेन एंड थैंक यू सो मच। सो दिस इज़ ऑल अबाउट द फर्स्ट पार्ट ऑफ कॉम्प्रिहेंशन, लेट्स सी फर्दर व्हाट इज़ मोर इन योर टेक्स्ट बुक। नाउ अब हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यू हैव टू आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, और क्वेश्चन इज चूज द करेक्ट आंसर फ्रॉम द ऑप्शन गिवन बिलो ईच ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ठीक है। आपको एक क्वेश्चन दिया है, उसके नीचे चार ऑप्शन दिए हैं, क्वेश्चन रीड करेंगे, उसे समझेंगे, देन ऑप्शंस रीड करेंगे, उसको समझेंगे, एंड देन फाइनली विल फाइंड आउट द एक्यूरेट आंसर फॉर द क्वेश्चन, राइट। नाउ द फर्स्ट क्वेश्चन इज ऑन योर स्क्रीन। फर्स्ट क्वेश्चन सेज व्हाई डिडंट जैक एंड जिल पे रेंट फॉर देयर हाउस, दे डिडंट पे द रेंट बिकॉज। क्वेश्चन कहता है कि जैक एंड जिल ने, जैक और जिल ने जो है अपने घर का रेंट पे क्यों नहीं किया, और ये उन्होंने इसलिए नहीं किया क्योंकि, क्योंकि पे आकर बात रुक जाती है, और ये चार ऑप्शंस है, दीज आर द रीजंस। अब इसमें हमको सही रीज़न फाइंड आउट करना है कि बिकॉज ऑफ विच रीज़न दे डिडंट पे द रेंट, लेट्स चेक इट आउट कि ये रीज़न क्या है। फर्स्ट ऑप्शन आपको कहता है देर वर टू पुअर टू पे द रेंट, पहला ऑप्शन है कि वो बहुत गरीब थे इसलिए वो रेंट पे नहीं कर पाए। दूसरा ऑप्शन कहता है दे वर स्टेइंग इन द हाउस इलीगली, ओके। तो यहाँ पे बात आ रही है कि वो क्या कर रहे हैं, उस घर में इलीगली रह रहे थे, स्टे कर रहना मतलब रहना, और इलीगली मतलब जो कि रूल्स एंड रेगुलेशन के अगेंस्ट है, राइट। तो गलत तरीके से रह रहे थे। और तीसरा ऑप्शन है दे हैड बॉट द हाउस ऑन इंस्टॉलमेंट्स, और उन्होंने बाय का सेकेंड वर्ब या सेकेंड फॉर्म होता है बॉट, उन्होंने इस घर को ख़रीदा था इंस्टॉलमेंट्स पे, ओके। यहाँ पे चार ऑप्शन नहीं है, तीन ही ऑप्शन है शायद हर क्वेश्चन में, तो हम तीन जो ऑप्शंस हैं उनको साथ में लेके चलेंगे। अब आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग ऑफ दीज सेंटेंसेस और दीज रीजंस, हमने आंसर फाइंड आउट कर लिया है, जैक एंड जिल ने रेंट इसलिए पे नहीं किया था क्योंकि वो रेंट पेयर नहीं थे, दे वर द ओनर ऑफ दैट हाउस, एंड द आंसर इज और द करेक्ट आंसर इज सी, जो ये कहता है दे हैड बॉट द हाउस ऑन इंस्टॉलमेंट्स, उन्होंने क्या किया था, उस घर को इंस्टॉलमेंट्स में खरीदा था। नेक्स्ट क्वेश्चन सेज कि हाउ मच डिड आंट जेन गिव जैक एंड जिल एज ए वेडिंग प्रेजेंट। इस क्वेश्चन में अगेन पूछता है कि जो आंट जेन थी उन्होंने जैक एंड जिल को एज ए वेडिंग प्रेजेंट, मतलब उनकी शादी पर क्या प्रेजेंट दिया था। चलिए देखते हैं क्या दिया था, 100 pounds दिया था और 200 pounds दिया था और 1000 pounds दिया था, तो ऑफकोर्स उन्होंने 200 pounds का एक चेक दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ मच डिड जैक एंड जिल पे टू गेट अ कार, तो यहाँ पे वो कितना पे करते हैं, 5 pounds, 10 pounds,
£500. तो यहाँ पे जो अमाउंट वो पे कर रहे थे दैट इज £5. नाउ कमिंग टू द अदर क्वेश्चन, अदर क्वेश्चन सेज व्हाई डिड आंट जेन रिफर्स टू लाई डाउन ऑन द बेड. शी डिडेंट लाई डाउन ऑन द बेड बिकॉज. अब यहाँ पे जो आंट जेन है रिफ्यूज करती हैं. वाई डिड आंट जेन रिफ्यूजेस, वो क्यों रिफ्यूज करती हैं, क्यों मना करती हैं कि वो बेड पर नहीं सोना चाहती. अब इसका रीज़न आपको बताना है. कुछ रीजन्स जो हैं वो आपकी स्क्रीन पर इस तरीके से हैं. द फर्स्ट रीजन सेज शी वॉज एंग्री विद जैक एंड जिल. क्या वो गुस्सा थी जैक एंड जिल से. सेकेंड है द बेड डिड नॉट बिलोंग टू जैक एंड जिल. क्या जो बेड है वो जैक एंड जिल का नहीं था. और शी वॉज इन अ हरी टू लीव द हाउस ऑफ जैक एंड जिल. या उनको कुछ बहुत इंपॉर्टेंट काम था जिस वजह से वो बहुत हड़बड़ाई हुई थी और वो चाहती कि जितनी जल्दी हो सके वो जैक एंड जिल का घर छोड़कर चली जाए. ऐसे में अगर आपको सही आंसर देखना है तो सही आंसर जो है वह है कि द बेड डिड नॉट बिलोंग टू जैक एंड जिल. वो डेड बेड जो था वो जैक एंड जिल को पूरी तरीके से बिलोंग नहीं करता था क्योंकि वो पूरा का पूरा इंस्टॉलमेंट्स पे था. कुछ उसका सिर्फ एक पैर जो है वो जैक एंड जिल को बिलोंग करता था. इसीलिए जो आंट जेन है शी डिड नॉट वॉन्ट टू और शी रिफ्यूजेस टू लाई डाउन ऑन द बेड. आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं. जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज व्हाई डिड आंट जेन गिफ्ट चेक ऑफ £10 टू जैक एंड जिल बिकॉज. अब क्वेश्चन पूछता है कि आंट जेन ने जैक एंड जिल को एक चेक दिया जो कि £10 का था. क्यों, क्योंकि, क्योंकि के बाद रुक गया है क्वेश्चन. और अगेन तीन ऑप्शंस हमको दिख रहे हैं स्क्रीन पर. लेट्स रीड दिस ऑप्शंस और फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि व्हाट इज द करेक्ट आंसर. फर्स्ट ऑप्शन सेज दैट जैक एंड जिल आस्क्ड आंट जेन टू हेल्प देम विद द चेक. क्या जैक एंड जिल ने पूछा था कि उनको एक चेक से मदद कर सकती हैं क्या. बिल्कुल नहीं, ऐसा तो जैक एंड जिल ने कहा ही नहीं था. फिर बी ऑप्शन है, वो कहता है जैक एंड जिल वॉन्टेड टू रीपे देयर लोन्स. ऐसा भी नहीं था, वो तो इंस्टॉलमेंट्स में रीपे कर रहे थे, उनको कोई हड़बड़ी नहीं थी. ओके, नाउ द सी ऑप्शन. आंट जेन थॉट दैट जैक एंड जिल कुड मेक फुल पेमेंट फॉर एटलीस्ट वन ऑफ देयर बिल्स. यहाँ पे कह रहा है कि आंट जेन ये चाहती थी कि कम से कम जैक और जिल है वो किसी भी अपनी एक ऑब्जेक्ट के लिए या किसी भी अपनी एक वस्तु के लिए थिंग के लिए वो उसके सारे बिल्स को कम्प्लीटली पे कर सके. या मतलब कोई एक ऐसी उनके पास चीज़ हो जो पूरी तरीके से उनकी हो. सो द सी ऑप्शन इज करेक्ट. ठीक है, तो आंसर है आंट जेन थॉट दैट जैक एंड जिल कुड मेक फुल पेमेंट फॉर एटलीस्ट वन ऑफ देयर बिल्स. ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन सेज व्हाट डिड जैक इंटेंड टू डू विद द £10 चेक. अब जैक क्या करना चाहता था £10 के चेक के साथ, पता करते हैं. ही वॉन्टेड टू पे ऑफ द इंस्टॉलमेंट्स टू द डॉक्टर. क्या वो डॉक्टर के इंस्टॉलमेंट्स पे करना चाहता था? बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसके इमेजिनेशन से हटके था. डॉक्टर्स को पे करने की कोई ज़रूरत नहीं उसके हिसाब से, राइट. इट वॉज हिज थिंकिंग. नाउ सेकेंड ऑप्शन इज गिवन हियर. ही वॉन्टेड टू पे ऑफ द इंस्टॉलमेंट्स फॉर द हाउसेस. वो चाहता था कि घर के इंस्टॉलमेंट्स में पे हो जाए. बिल्कुल नहीं, वो बिल्कुल ऐसा नहीं चाहता था. क्योंकि प्ले जो अब आपने सुना है तब आपने ये सुना है कि ही वॉन्टेड टू पे ऑफ द इंस्टॉलमेंट्स फॉर द कार. वो कार की जो इंस्टॉलमेंट्स हैं उसको पे करना चाहता था. सो दिस इज़ द राइट आंसर फॉर द क्वेश्चन. सो मूविंग टूवर्ड नेक्स्ट क्वेश्चन. द नेक्स्ट क्वेश्चन सेज दैट हाउ मेनी पर्सन वेर प्रेजेंट इन द हाउस व्हेन आंट जेन विजिटेड जैक एंड जिल. जब आंट जेन क्या करती हैं उनके घर पर जैक एंड जिल के घर को विजिट करती है, वहाँ पे कितने लोग प्रेजेंट थे. ओके, विल काउंट, राइट. जैक, जिल, देयर बेबी, नर्स एंड आंट जेन सेल्फ. तो हाउ मेनी पीपल आर देयर. ओके, सो देयर आर 5 पीपल. सो यहाँ पे जो आंसर होगा आपको 5 पर टिक करना है बिकॉज 5 इज द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. नाउ इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड द कॉम्प्रिहेंशन पार्ट. नाउ लेट्स गो थ्रू द वोकैबुलरी पार्ट ऑफ दिस लेसन.
चलिए अब वोकैबुलरी पार्ट को कंटिन्यू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि वोकैबुलरी में क्या है, राइट? सो वोकैबुलरी में हम देखते हैं अगेन यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए जाएंगे जो कि बोल्ड लेटर में लिखे हुए हैं और आपको उसका एक्यूरेट मीनिंग जो है वो फाइंड आउट करना है। सो लेट्स रीड द क्वेश्चन फर्स्ट एंड देन वी विल फाइंड आउट द आंसर ऑफ the given questions, right? The first question is given on your screen. उससे पहले हम इसमें जो question है उसको read करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं, right? So दिया हुआ है कि check the words which are similar to the word given in the bold. It means आपकी sentence में जो bold letter में words दिए हुए हैं उनसे related word या similar word को आपको given option में से find out करना, right? तो first sentence is charming, such a cozy little room. Cozy, cozy का मतलब होता है ऐसी जगह जहाँ पे आप बहुत अच्छा महसूस करें, बहुत खुद को comfortable feel करें. तो yes, यहाँ पे cozy का मतलब costly भी नहीं है, cute भी नहीं है. यहाँ पर cozy का मतलब होता है comfortable. Okay, now going through the second question. Second question says, Aunt Jane, suddenly, Jack, I've just thought of something. That car, is it yours? Jill, of course, it's ours. Aunt Jane, all yours? Jack, well, no, not exactly all. अब देखिए, ये एक प्ले का पार्ट है जहाँ आंट जेन को अचानक से कुछ थॉट आता है और वो जैक से पूछती हैं कि जैक, मुझे कुछ दिमाग में आया है, क्या ये जो कार है ये पूरी तरीके से तुम्हारी है? तब जिल कहती है, यस ऑफ कोर्स इट इज आवर्स, हाँ बिल्कुल ये हमारी है. आंट जेन फिर एक बार कंफर्म करती हैं कि पूरी तरीके से तुम्हारी है, इसमें कुछ भी इंस्टॉलमेंट्स वाला पार्ट नहीं है. तब वहाँ पे जैक कहते हैं, वेल नो नॉट एग्जैक्टली ऑल, वेल पूरी तरीके से तो हमारी नहीं है बट स्टिल थोड़ी तो हमारी है. तो यहाँ पे नॉट एग्जैक्टली ऑल में आप एग्जैक्टली के जो वर्ड जो देख रहे हैं एग्जैक्टली वाला वर्ड वो जो है वो बोल्ड में है. वहाँ पे आपको आंसर फाइंड आउट करना है कि एग्जैक्टली का मीनिंग क्या होगा. तो एग्जैक्टली का मीनिंग ना इमीडिएटली होगा ना करेक्टली होगा, इसका मीनिंग जो होगा कम्प्लीटली होगा, कि ये कार पूरी तरीके से हमारी नहीं है, राइट? तो कम्प्लीटली इज द सिमिलर वर्ड ऑफ एग्जैक्टली. नाउ कमिंग टू द थर्ड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन, नाउ टेल मी हाउ मच डू ऑल दीज इंस्टॉलमेंट्स कम टू. ठीक है, तो अगेन उन्होंने पूछा कि अब मुझे बताओ, आंट जेन की बात थी कि मुझे बताओ कि ये सारे इंस्टॉलमेंट्स कैसे पे करते हो. तो इंस्टॉलमेंट्स, राइट, इंस्टॉलमेंट्स का मीनिंग क्या होता है? इंस्टॉलमेंट लोन होता है, इंस्टॉलमेंट फुल पेमेंट होता है, या इंस्टॉलमेंट हम किसे कहते हैं? पार्ट पेमेंट को. तो यस ऑफ कोर्स, इंस्टॉलमेंट्स हम किसे कहते हैं? पार्ट पेमेंट्स को कहते हैं. तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इंस्टॉलमेंट का सिमिलर वर्ड है पार्ट पेमेंट. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और उसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और उससे सिमिलर मिलते जुलते वर्ड को पहचानने की कोशिश करते हैं. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन, यस जैक, दैट्स वॉज वरिंग मी. यहाँ पे आंट जेन बोलती है कि यस जैक, यही मुझे परेशान कर रहा है. नाउ वरिंग, वरिंग का मीनिंग क्या हो सकता है? सरप्राइजिंग, सरप्राइज कब होते हैं हम? जब कोई चीज़ ऐसी देखते हैं जिसकी हमें आशा नहीं होती, तो सरप्राइजिंग तो नहीं था. वरिंग की मीनिंग होती है ट्रबलिंग, है ना? ट्रबलिंग मतलब तकलीफ देना, जो मुझे परेशान कर रही. तो यहाँ वरिंग इज रिलेटेड टू ट्रबलिंग, इट इज़ नॉट रिलेटेड टू सरप्राइजिंग और इरिटेटिंग, राइट? नाउ कमिंग टू द अनदर क्वेश्चन, द लास्ट क्वेश्चन इज, सपोज यू टेक इट एंड पे ऑफ जस्ट वन ऑफ योर बिल. ठीक है, तो इन्हों वो कहती हैं आंट जेन कि इसे ले लो और पे ऑफ मतलब कम्प्लीटली पे कर दो किसी एक बिल को. नाउ पे ऑफ का मीनिंग क्या है? गिव अवे, मेक फुल पेमेंट और पे इन इंस्टॉलमेंट्स. तो एग्जैक्टली अगर हम सेंटेंस की मीनिंग पे जाएं, कम्प्लीटली अगर वर्ड भी नहीं समझ में आ रहा है आपको, तो अगर आपने प्ले को ठीक से सुना है या रीड किया है तो आपको समझ में आएगा कि पे ऑफ का मीनिंग होता है मेक फुल पेमेंट्स. ओके, तो ऑल राइट, दिस इज ऑल फ्रॉम
this vocabulary part. Now coming to the grammatical portion of this chapter or lesson, यहाँ grammar में आप देखेंगे do, does, did का use हो रहा है. Exactly, do जो होता है और does जो होता है हम present tense में use करते हैं और did जो है हम हमेशा past tense में use करते हैं, right? Do जो है हमेशा I, you, we, they प्लस प्लूरल्स के साथ यूज़ करते हैं और डस का यूज़ हमेशा हम सिंगुलर्स के साथ करते हैं और डू और डस दोनों जो है प्रेजेंट टेंस में यूज़ होते हैं एंड जब हम डिड की बात करते हैं तो वो किस टेंस में यूज़ होता है वो पास्ट टेंस में यूज़ होता है और वो सिंगुलर के साथ भी यूज़ होता है एंड प्लूरल के साथ भी यूज़ होता है. ठीक है, कई बार हम डू का यूज़ जब किसी चीज़ को एम्फेसाइज करते हैं एम्फेसिस की बात करते हैं वहाँ पे हम डू का यूज़ करते हैं. ठीक है, डू रीड दिस बुक हम ऐसा कहते हैं तो यहाँ पे रीड दिस बुक को हम एम्फेसाइज कर रहे हैं इस पर इसलिए हम कहते हैं डू रीड दिस बुक. सो दिस इज़ अबाउट इन अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट डू डज एंड डिड. नाउ चलिए अब देखते हैं कि इससे रिलेटेड एक्सरसाइज आपकी टेक्स्ट बुक में क्या है एंड विल सॉल्व दैट एक्सरसाइज वेरी क्विकली. लेट्स चेक इट आउट नाउ. Fill in the blanks in the following conversation with the appropriate form of verb do and did. अब आपको एक क्वेश्चन दिख रहा है या आप कह सकते हैं एक डायलॉग राइटिंग जैसा कुछ दिख रहा है कॉन्वर्सेशन दिख रहा है यहाँ पे आपको डू एंड डिड का प्रॉपर यूज़ करना राइट. पहले हम सेंटेंसेस को समझेंगे इंग्लिश में रीड करेंगे उसको हिंदी में समझेंगे एंड देन वी विल यूज़ डू एंड डिड अकॉर्डिंगली. ठीक है, तो सबसे पहले रीड करते हैं सेंटेंस. जिल का कमेंट है, जिल सेज हाय मम कैन यू गेस हु विजिटेड अस दिस मॉर्निंग. जिल कहती है हेलो मॉम आपको क्या आप गेस कर सकते हैं कि हमें इस मॉर्निंग कौन मिलने आए हैं. मदर कहती है सॉरी आई कांट सॉरी मैं नहीं कर सकती गेस राइट. जिल अगेन कहती है आंट जेन मम मम से कहती हैं मम हमसे मिलने कौन आई हैं आंट जेन आई हैं. मदर फिर से कहती हैं जेन विजिटेड यू दिस मॉर्निंग सच में क्या जेन आई थी तुमसे इस मॉर्निंग मिलने के लिए. जिल यस मॉम शी लाइक्ड अवर हाउस हाँ माँ वो हमारे घर को बहुत पसंद किया उन्होंने बट शी नाउ स्पेस इज गिवन हियर लाइक द आइडिया ऑफ बाइंग इट ऑन इंस्टॉलमेंट्स लेकिन उन्हें जो आइडिया है राइट कि इस घर को हमने इंस्टॉलमेंट्स में लिया है तो पसंद किया कि नहीं पसंद किया. बिल्कुल उनको पसंद नहीं आया था एज पर द लेसन तो यहाँ पे डिड नॉट यूज होगा. तो यहाँ लिखेंगे हम बट शी डिड नॉट हम डिड नॉट ना लिख कर वे डिडेंट भी लिख सकते हैं यहाँ पे बट शी डिडेंट लाइक द आइडिया ऑफ बाइंग इट ऑन इंस्टॉलमेंट्स राइट. इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगेन मदर इज सेइंग हाउ सिली She has very old-fashioned ideas. I am afraid. तो वो क्या बोलती हैं मदर ओहो उनके पास हमेशा पुराने आइडियाज़ ही रहते हैं मुझे उनके आइडिया सुनकर बहुत बुरा लगता है. एक्चुअली अफ्रेड का मतलब डरना होता है बट वो आंजन से नहीं रहती वो उनकी बात का थोड़ा बुरा मान जाती है राइट. यहाँ पे जिल कहती है यस मम शी हैज़ वेरी ओल्ड फैशन आइडियाज हाँ मम आप बिल्कुल सही हैं यू आर राइट कि उनके सारे आइडियाज जो हैं ओल्ड फैशन हैं. अगेन जैक की एंट्री होती है जैक कहते हैं शी वॉज रादर टू वरीड और साथ ही रादर मतलब वो केवल उन्हें ये आइडिया ही नहीं पसंद आया बल्कि वो बहुत ज़्यादा वरीड भी थी बहुत ज़्यादा चिंतित थी थॉटफुल थी किस लिए. नाउ अगेन जिल कहती हैं शी इवन रिफ्यूज टू सिट ऑन आर फर्नीचर उन्होंने हमारे दिए हुए फर्नीचर्स पे चाहे वो सोफ़ा हो चाहे बेड हो उन्होंने मना कर दिया उन्होंने कहा कि मैं इन फर्नीचर्स का यूज़ नहीं करूँगी बैठने के लिए राइट. सो मदर कहती हैं ओके वाई उसके बाद एक ब्लैंक स्पेस है वाई शी रिफ्यूज टू सिट ऑन द फर्नीचर. अब यहाँ पास्ट टेंस की बात हो रही है कि वो चाह चुकी हैं राइट तो यहाँ पे हम डिड यूज़ करेंगे राइट. अभी मैंने आपको बताया था कि पास्ट टेंस में डिड यूज़ होता है तो वाई डिड शी रिफ्यूज टू सिट ऑन द फर्नीचर दैट्स अमेजिंग ये बहुत ही अद्भुत बात है बहुत ही अलग डिफरेंट बात है कि उन्होंने यहाँ पे बैठने से मना किया एंड
मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, राइट? तो जैक कहते हैं, बट आंट जेन वॉज वेरी काइंड एंड कंसिडरेट, लेकिन वो बहुत ही काइंड है और हेल्पिंग है, क्यों? यू नो वॉट शी गेव अस एट द टाइम ऑफ हर डिपार्चर, आप जानते हैं कि जाने के समय उन्होंने मुझे हमें क्या दिया, मुझे या हमें? सो आप जानते हैं, उसके पहले क्या जुड़ना चाहिए, क्या, क्या आप जानते हैं? तो क्या के लिए हम यहाँ यूज़ करेंगे डू, क्योंकि ये प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है, डू यू नो, है ना? सो हम क्या यूज़ करेंगे, जो ब्लैंक स्पेस है वहाँ हम डू लिखेंगे, राइट? अगेन मदर कह रही है, वॉट शी गिव यू, मतलब वो चाह चुकी हैं, तो क्या दिया है उसने? तो यहाँ पे अगेन पास्ट टेंस में सेंटेंस चला गया है, तो डिड का यूज होगा, वॉट डिड शी गिव यू, राइट? ओके जिल, अ 10 pound चेक, एक 10 pound का चेक दिया है उन्होंने हमें. ओके मदर शी गेव यू अ 10 pound चेक. अब वो थोड़ी सी एक्साइटेड होकर के बोलती है, वाओ क्या उन्होंने तुम्हें 10 pound का चेक दिया है? जिल, यस अ 10 pound चेक, हाँ हाँ एक 10 pound का चेक दिया है हमें. मदर, वॉट अगेन अ स्पेस देयर यू प्रपोज टू डू विद द एक्स्ट्रा मनी, अब तुम क्या सोच रही हो इस एक्स्ट्रा मनी के साथ करने के लिए? तो वॉट के साथ डू लगेगा, राइट? क्योंकि हम प्रेजेंट टेंस में बात कर रहे हैं कि हम क्या करने वाले, अब जिल क्या करने वाली है उसके साथ, ये उनकी मदर पूछ रही हैं. जिल, वी हैव स्पेंट इट ऑलरेडी, जिल कहती है कि हमने से उसे ऑलरेडी स्पेंड कर दिया. तो मदर कहती है, गॉड हेवन और गुड हेवेंस, ओ भगवान कहाँ स्पेंड किया तुमने? यू स्पेंट इट ऑलरेडी, ऑलरेडी स्पेंड कर दिया, लेकिन कहाँ? वॉट यू डू विद दैट मनी, तो वॉट के बाद अगर एक स्पेस देख रहे हैं, तो ये भी अगेन पास्ट टेंस की बात है और ये प्रैक्टिस की भी बात है. जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो यू केम टू नो कि कहाँ क्या चीज़ लगनी चाहिए. तो यहाँ पे आपका आएगा, वॉट डिड यू डू विद दैट मनी, तुमने उस पैसों के साथ क्या किया या उन्हें कहाँ खर्च किया? जिल, आई सेंट इट टू डॉक्टर मार्टिन, मैंने उसे डॉक्टर मार्टिन को दे दिया है. स्पेस है, आई डू ए गुड थिंग मम, आपको लगता है कि क्या मैंने सही काम किया है? तो यहाँ क्या जो है, क्योंकि कर चुकी है वो काम, तो अगेन चीज़ पास्ट टेंस में चली गई है, वो वर्क पास्ट टेंस में हुआ है. तो हमने जब प्रेजेंट टेंस में क्या आया था, तो डू की बात की थी, अब ये काम पास्ट टेंस में हो चुका है, तो यहाँ डिड आएगा. डिड आई डू अ गुड थिंग मम, क्या मैंने सही किया है माँ? वो पूछती हैं, मदर टू डॉक्टर मार्टिन, वाई? तो वो पूछती हैं डॉक्टर मार्टिन को, लेकिन क्यों? फिर वाई के बाद स्पेस है, अगेन यू सेंड इट टू डॉक्टर मार्टिन, वाई के बाद आएगा, वाई डिड यू सेंड इट टू डॉक्टर मार्टिन? सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड दिस डायलॉग राइटिंग एंड यूज ऑफ डू एंड डिड. आई होप यू अंडरस्टैंड द वीडियो एंड एक्सप्लेनेशन पार्ट ऑफ इट. टिल देन We will meet in our next section or our next video. Till then, bye-bye and see you again.